नित्यानंद राय से मुलाकात के बाद बोले चिराग पासवान, जहां मेरे प्रधानमंत्री वहां सम्मान की चिंता नहीं। जल्द होगा सीट शेयरिंग का ऐलान। पटना में आरजेडी संसदीय दल की बैठक। मध्य प्रदेश में जहरीले कॉफ सिरप केस में पुलिस का एक्शन। दवा कंपनी के मालिक को पेशी के लिए छिंदवाड़ा लेकर पहुंची एसआईटी। सीबीआई जांच की मांग वाली याचिका सुप्रीम कोर्ट से खारिज। आईपीएस वाई पूरन सुसाइड केस में कार्रवाई। हरियाणा डीजीपी समेत 13 अफसरों पर एफआईआर। मुकदमा दर्ज होने के बाद पोस्टमार्टम के लिए परिवार हुआ राजी। आईएएस पत्नी का एफआईआर पर सवाल। डीजीपी और एसपी रोहतक का नाम कॉलम में नहीं, तुरंत सुधार की मांग की। 60 करोड़ की धोखाधड़ी के मामले में शिल्पा शेट्टी से पूछताछ। करीब 4.5 घंटे तक ईओडब्ल्यू ने किए सवाल जवाब। पति राज कुंद्रा के बयान भी दर्ज। भारत और अफगानिस्तान के विदेश मंत्रियों की हुई द्विपक्षीय बैठक। एस जयशंकर ने काबुल में दूतावास खोलने का किया ऐलान। बोले, अफगान संप्रभुता को भारत का पूरा समर्थन, मदद और विकास जारी रखेंगे। अफगानी विदेश मंत्री बोले, भारत हमारा सच्चा दोस्त। नोबेल शांति पुरस्कार का ऐलान आज। चर्चा में अमेरिकी राष्ट्रपति का भी नाम। कई राष्ट्राध्यक्षों ने की है डोनाल्ड ट्रंप को पुरस्कार देने की मांग। पोप फ्रांसिस भी दावेदार।